दोस्तों आइए आपको दिखाते हैं एक्टर साहिबा क्या कर रहे हैं। तो ये क्या कर रहे हो तुम? क्या कर रहे हैं? तो हाय गाइस, कैसे हो? मैं हूं विनोद, मुझे पहचानते होंगे। आज कर रहा हूं भाई गाड़ी की अपनी सर्विसिंग। गाड़ी की सर्विसिंग कर रहा हूं अपनी गाड़ी की। भाई ये देखो, ये है मिट्टी का तेल, ये लिया कपड़ा, बारिश सारी चीज नट बोल्ट खोल के ये देखो सारे पार्ट रखे हैं। ये इसमें रिंच रखा हुआ है सारा सामान। ये रिंच है और ये हमने मिट्टी का तेल लिया है। इसकी चैन की धुलाई कर रहा हूँ। काफ़ी दिन से गाड़ी दे रही थी मेरे को समस्या यार, तो मैंने कहा क्या हो गया आखिर मेरी गाड़ी। अब भाई लोग बोलेंगे, काफ़ी लोग कि यार सर्विस नहीं करवा पाते क्यों। भाई मैं आपको बता दूं, मैंने ऑटो सेल्स में यानी डी बजाज जो कंपनी है हाँ भाई चल रही है। भाई देखो कितना गाढ़ा हो गया, काला काला तेल पूरा निकल रहा है। मतलब बहुत दिन हो गया मैंने सर्विस नहीं की थी यार। करते हैं आज, कर लेते हैं सर्विस। बाप रे, पूरा काला काला हो गया मेरी गाड़ी का, तेल निकल गया। बढ़िया से करते हैं साफ सफाई इसकी, क्योंकि बिना साफ किए इसकी कचरा देखो काला पड़ गया। मिट्टी का तेल देखो काला बिल्कुल हो गया, देखो काला निकल रहा है, ये देखो पूरा काला पड़ गया। अच्छे से सर्विस दुकान पे ले जाओ भाई, दुकानदार ऐसे वैसे कर देगा, बोला होगा सर्विस निकालो 500। तो अपन है अपने अच्छे इंतजार कर लेंगे। भाई हो गया है तेल ख़त्म, क्योंकि बहुत दिन बाद देखो कितना काला पड़ गया है। बिल्कुल काला पड़ गया है यार। गाड़ी ढेर दिन सर्विस नहीं करवाया मैंने, वैसे पड़ी थी, मैंने सर्विस नहीं किया, तो आज मैंने सोचा यार सर्विस कर ही डाला जाए, जल्दी से छुट्टी मिल जाए। अब चैन की धुलाई हो गई। ये देखो एक्टर साहिबा कहाँ जा रही हैं, उनको दिखाओ। मैं जा रहा हूँ अपने कमरे। ये अपने कमरे में जाएंगी, तबीयत सही नहीं है बॉस। ए रहा गाड़ी का सामान, चलते हैं देते हैं एक्टर साहिबा को। तो गाड़ी सामान तो बोल रहे हैं। गाड़ी सामान ना है, पेंट है तो बोले तो पेंट ना भैया। भाई ये पेंट है, थोड़ा सा क्या हुआ, स्क्रैच आ गया है। अगर आपकी गाड़ी में स्क्रैच आ जाता है तो ऐसा आता है, एक परफ्यूम टाइप होता है, कई कंपनी का आता है, कोई भी आप ले लीजिए। अगर आपकी गाड़ी में स्क्रैच आ जाता है तो आप ऐसे कीजिए, बस जहां आपकी जगह हो वहां पर परफ्यूम मार सकते हैं। ये मैंने भाई मार दिया, थोड़ा जगह था भाई। ये रही ग्रीस, चैन हो गया मेरा फर्स्ट क्लास एकदम, टन चल रहा चक्का। ग्रीस यार एक बॉक्स और था, देख कहीं ग्रीस हैगा। अब इसको लगा देते हैं इसमें ग्रीस। गाड़ी चल रहा है फिट करने इसको।
गाड़ी की पूरी। मैंने जो है सॉकेट नहीं खोला क्योंकि उसका नट नहीं मिल रहा था मेरे पास। चैन धुल के बढ़िया फर्स्ट क्लास ग्रीस मार दिया, चक्कर एकदम फर्स्ट। अब ये सारा चीज़ सामान रखा है, हो गई सर्विस पूरी मेरी गाड़ी की। आज के बाद चलती है फर्स्ट क्लास अपनी गाड़ी, अब चलेगी मुलायम मक्खन की तरह गाड़ी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।